स्नोरिंग तब होता है जब रात में आपकी अचानक सांस रुक जाती है और सडनली आप उठ जाते हैं, उसकी वजह से स्नोरिंग होता है। स्नोरिंग के कई कारण हो सकते हैं। ओबेसिटी, ठीक से पूरी नींद नहीं होना, एक्सेसिव अल्कोहल लेना, कैफीन लेना, उसकी वजह से आप दिन भर चिड़चिड़ रहते हैं, बात करते करते सो जाते हैं और आपको रियलाइज़ ही नहीं होता है कि आप बात करते करते सो गए हैं करके। इसमें से अगर ऐसे कुछ भी होगा तो आपको तुरंत आके अपने डॉक्टर से मिलना है।